نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى اله واصحابه وسلم تسليما كثيرا كثيرا اما بعد برادران اسلام شعبان کے بارے میں کچھ باتیں گوشت گزار کی جا رہی تھی. یہ انتظار کا مہینہ رمضان کے انتظار کا مہینہ اور انتظار میں تیاری ہوتی ہے تو یہ تیاری کا مہینہ ہے. رمضان میں اعمال کی قیمت ہے جو تیاری اعمال کے اعتبار سے سامان کے اعتبار سے نہیں. یہ الگ بات ہے کہ اللہ تعالیٰ اعمال میں بھی برکت دیتے ہیں رمضان میں اور سامان میں بھی برکت دیتے ہیں, لیکن سامان کی اور رزق کی جو برکت ہے وہ ثانوی ہے, وہ طبعاً ہے, ضمناً ہے. اصل برکت اعمال کی ہے کہ اعمال کا ثواب بہت بڑھا دیا جاتا ہے. ظاہر ہے کہ تیاری جو ہوگی شعبان میں وہ بھی اعمال کے اعتبار سے ہوگی, اسی لیے اس مہینے میں ہی اعمال میں کچھ اضافہ شروع کر دینا چاہیے. تلاوت میں اضافہ, جب قرآن پاک کی تلاوت کا اہتمام ہونے لگے, ذکر میں اضافہ, اگر آدمی ذکر نہیں کرتا تو ذکر کرنے لگے, صدقات اور خیرات میں اضافہ, کیونکہ رمضان میں صدقہ اور خیرات کا خاص مصرف ہے, روزوں میں اضافہ کہ عام دنوں کے مقابلے میں اور عام مہینوں کے مقابلے میں اس میں کچھ روزے ہو جائیں. اعمال کی لین سے آدمی بڑھنے لگے. اور میرے بزرگوں, مسلمان کے پاس جو اصل سرمایہ ہے وہ عمل کی قیمت پہچاننے کا ہے جس سے دوسرے ناواقف ہیں. اسلام کے علاوہ چاہے کوئی مذہب رکھتا ہو یا نہ رکھتا ہو, کیونکہ آج کل مذہب رکھنے والے بھی فہم اور تصور کے اعتبار سے اکویل ہیں, ان کے جو ان کے پاس کوئی مذہب نہیں, دونوں کی عقل اور فہم ایک ہی ہے, سیم سیم ہے. تو اسلام کے علاوہ پوری کائنات, پوری دنیا میں اہمیت سامان کی ہے. وہ سامان کی قیمت جانتے ہیں, پیسوں کی قیمت, چیزوں کی قیمت, مکانوں کی قیمت, دکانوں کی قیمت, گاڑیوں کی قیمت, کپڑوں کی قیمت, جویلری کی قیمت. اور یہ قیمت اس لیے جانتے ہیں کہ یہ نظر آتی ہے, کیونکہ اس دنیا میں یہی سکہ چلتا ہے. اس کے علاوہ جو چیز ہڈن ہے, جو انسین ہے, وہ نظر نہیں آتی, اور وہ ہے عمل کی قیمت. ہم سے جو عمل سرزد ہوتا ہے اس کی بھی ایسے ہی قیمت ہے جیسے کہ پیسوں کی قیمت ہے یا تاکہ ڈالر کی قیمت ہے, اور ہمارے عمل سے ایسے ہی ارننگ ہوتی ہے جیسا کہ ڈالر سے ارننگ ہوتی ہے. اور عمل کی قیمت کے اندر اتنا اضافہ بہت زیادہ ہے کہ ڈالر کا اس کے ساتھ میں کوئی تقابل نہیں. عمل کی قیمت کا زیادہ اثر آخرت میں پڑتا ہے اور اس کا ذلی اثر اور شیڈ برکت کا وہ دنیا پر پڑتا ہے, لیکن اصل اثر اس کا آخرت میں مرنے کے بعد والی زندگی پر پڑتا ہے. وہ بھی قیمتی ہوتا ہے اور وہ بھی بے قیمت ہوتا ہے, وہ بھی نقصان کا ہوتا ہے, وہ بھی فائدے کا ہوتا ہے. اور عمل کے اندر اللہ پاک نے کیا بات رکھی ہے, یہ وحی کے ذریعے سے جانا جا سکتا تھا, انسانی عقل اس کو نہیں پکڑ سکتی تھی. نہ ہم دیکھ سکتے, نہ چکھ سکتے, نہ چھو سکتے, نہ اپنی عقل سے اس کو تنگ کر سکتے. عمل کے اندر وہ بات ہے. اسی لیے بزرگوں نے فرمایا کہ جہاں انسانوں کے مشاہدے کا علم ختم ہوتا ہے وہاں اللہ وہاں سے نبیوں کے پاس وحی آنے کا علم شروع ہوتا ہے, اللہ کا علم وہاں سے شروع ہوتا ہے. جہاں سے ہماری عقل ختم ہوتی ہے, کام نہیں کر سکتی,
वहां से अल्लाह का इल्म शुरू करता है अपनी बात को, क्योंकि वो चीज वो है जो उसको इंसान अपने हवास से नहीं जान सकता। ये भी इल्म अल्लाह ही ने रखा है, लेकिन उसके अस्बाब यहां जोड़ के रख दिए कि ये खुद भी फाइंड आउट कर लेंगे इसको, ये खुद भी जान लेंगे। लेकिन जिस चीज का इंतजाम यहां नहीं था, उसका इंतजाम फिर आसमान से हुआ। तो अमल की कीमत ऐसी चीज है कि जिसको इंसानी अकल नहीं जान सकती थी। फ्यूचर ऐसी चीज है जिसको इंसान नहीं जान सकता। जिंदगी ऐसी चीज है जिसको इंसान नहीं जान सकता। अजीब चीज है जिंदगी, लाइफ जो है हमारी, बल्कि जिंदगी तो बहुत दूर की बात है। हम इतने अजीब हैं कि हम कभी अपने को नहीं जान सकते। ये अजीब सवाल है ये, और अजीब जवाब है ये। आपसे अगर पूछा जाए कि आपने कभी अपने को दरियाफ्त किया है कि आप कौन है क्या है, तो नहीं दे सकते आप जवाब, और अभी नहीं, कभी भी नहीं दे सकते आप, सिवाय उरफा के, आरिफीन के, अल्लाह वालों के, कि उनको इल्मे कश्फ के जरिए से बताया जाता है कि वो क्या है। इसको मैं याद किया करता हूं इस सेंस में, याद करने के लिए अपनी, कि अल्लाह पाक ने जो हमारे अंदर मैं रखा है, जो हमारी जात की निशानदेही के लिए हम में से हर एक मैं रखता है आई एम, तो ये अपनी जात की निशानदेही के लिए है। लेकिन कभी हम इसको गिरफ्त में नहीं ला सकते कि ये क्या है। उसको समझने के लिए ये है कि जितनी चीजें मेरी तरफ मंसूब हैं वो मैं नहीं हूं, क्योंकि मेरी और मैं में यही फर्क है कि जो आपकी होगी वो गैर होगी, आपका डिफरेंट होगी आपसे। वो जैसे मेरा आशा, तो मैं आशा नहीं हो सकता, ये मेरा है तो आशा और चीज है, मैं और चीज हूं। मेरी शेरवानी, मेरा रूमाल, मेरे गिलासेस, तो मैं नहीं होता वो। तो सेम मेरे हाथ, इसका मतलब ये कि हाथ मैं नहीं हूं, मेरे पैर, पैर भी मैं नहीं हूं, मेरा सर, तो सर तो मेरा है मगर सर मैं नहीं हूं, मेरी आंख, मेरी जुबान, मेरे कान, इसका मतलब ये चीजें मैं नहीं होता, मुझे दी गई है ये। आगे चलो, मेरा दिमाग, तो दिमाग भी आप नहीं, आप कोई और चीज नहीं, आपका होता है दिमाग, लेकिन आप तो कोई डिफरेंट चीज है। मेरा दिल, तो दिल भी आपका नहीं होता। और आगे की बात बता दूं, मेरी रूह और मेरा नफ्स, इसका मतलब ये कि रूह भी टोटली मैं नहीं हूं, मैं कुछ और चीज हूं, रूह मेरी होती है, मेरे नफ्स में ये बात आ रही है, मेरे जी में ये बात आ रही है, इसका मतलब जी और कोई है, जो कोई दूसरी चीज है। हजरत मुजद्दिद अल-सिस्तानी रहमतुल्लाह अलैह अपने मक्तूबात में इसकी तशरीह फरमाए बहुत जगहों पर, बहुत अजीब तशरीह है उनकी। उन्होंने फरमाया कि अशिया की हकीकत आदमात है नहीं कुछ, वो उस पर अल्लाह तबारक व तआला के अस्मा और सिफात के विलाल पढ़ते हैं। हम जो अल्लाह के इल्म मुबारक में हैं, क्योंकि अल्लाह जानते हैं, किसको जानते हैं, अपनी मखलूक को जानते हैं, यानी हम सबको जानते हैं, तो हम जो उनके इल्म में हैं, उस मालूम पर, अल्लाह के उस इल्म पर अल्लाह पाक ने अपने अस्मा की, अपने नामों की, अपने सिफतों की तजल्ली डाली, और वो तजल्ली विलाल के उसमें है, रुकूस में है, वो शेड में है, वो भी आयन नहीं है वो भी, और ये उनकी कुदरत है कि उसको उन्होंने हिस्स दे दी। यानी साया वैसे नहीं पकड़ सकते आप, लेकिन ये साया वो है जिसको महसूस किया जा सकता है, जिसको देखा जा सकता है, जिसको छुआ जा सकता है, क्योंकि वो अला कुल्ली शैइन कदीर, वो कादिर मुतलक है, तो वो ये भी कर सकते हैं। तो हम अपने को नहीं जाने कभी कि हम क्या हैं। तो मैं ये बता रहा था कि अपनी लाइफ को क्या जानते हैं हम, कि हमारी लाइफ क्या है, उसकी एंडिंग क्या है, उसका अंजाम क्या है, उसका सिलसिला क्या है। कभी लाइफ खत्म होने वाली नहीं है, मुंतकिल होने वाली है एक जगह से दूसरी जगह, इस आलम से दूसरे आलम में। जैसे मां के पेट से हम यहां आ गए, जमीन के पेट में चले जाएंगे, फिर जमीन के अंदर भी ऐसे ही रहेंगे जैसे मां के पेट में रहते हैं, फिर वो निकाल देगी एक टाइम पे, वाहिल अर्दू अफालहा, जमीन अपने शिकिल को निकाल देगी, जैसे औरत अपने शिकिल को निकाल देती है, आलम बरज़ख में चले गए, मरेंगे नहीं हम। लाइफ हमारी, ये जो मौत का लफ्ज बोला जाता है वो इस दुनिया के एतबार से, तो जो जिंदगी है उसके बारे में, उसकी एंडिंग क्या है, उसके अंजाम क्या है, जो हम हैं हमारी हकीकत क्या है और हमारे एतबार क्या हैं, जो हमसे सरजद होने वाले आमाल हैं उन आमाल के असरात क्या हैं, नताइज क्या हैं,
ये वो इलूम हैं जो आसमान से आते हैं और इसी वजह से आसमानी इलूम पर आदमी टोटली डिपेंड करता है कामयाबी के लिए। और आसमानी इल्म ऑथेंटिक होना जरूरी है, गैर ऑथेंटिक इल्म छोड़ दिया जाता है क्योंकि उसके बारे में कुछ पता नहीं। इसी वजह से कुरान पाक के अलावा और अहादीस मुबारक के अलावा आसमान का कोई इल्म महफूज नहीं है, तो वैसे ये फर्जी है दास्तानी। तो उसमें ये बात बताई गई, वो खास हमारे पास है मुसलमानों के पास कि हमारे पास अमल की क्या कीमत होती है उसकी डिटेल्स हैं और अमल की कब कीमत होती है उसकी डिटेल्स हैं और कैसे होती है उसकी कैफियत क्या है उसकी डिटेल्स हैं। इसी वजह से हमको जो चीज दी जाती है वो अमल दिया जाता है, याद रख लो। ईद आएगी आपको अमल दिया जाएगा कि ये अमल करो, रमजान का महीना आएगा आपको अमल दिया जाएगा, हज का जमाना आएगा आपको अमल दिया जाएगा। मुसलमान को सामान नहीं दिया जाता, सामान तो ऐसी चीज है कि टेम्पररी तौर पर जिंदगी गुजारने के लिए सभी हाथ पैर मार लेंगे, मुस्लिम गैर मुस्लिम की कोई तफसीस नहीं है इसमें, जिसके पास इतनी अकल है वो तो भाग दौड़ कर लेगा, शरीयत ने उसकी लिमिट्स बना दी है कि तुम भी भागो वो भी भाग रहे हैं मगर तुम्हारा ये दरकल है। बाकी अमल बताया जाता है, खुशी में भी अमल है, गम में भी अमल है, ईद के मौके पर भी अमल है, उसके पहले भी अमल है, उसके बाद भी अमल है। हमको अमल दिया जाता है क्योंकि अमल की कीमत की वाकिफियत इस्लाम में बताई गई दी गई है। इसीलिए रमजान जो है वो अमल का महीना होता है, तो शाबान उसका मुकदमा है और उसका प्रिपरेशन है, वो भी अमल का महीना है, लिहाजा हमको अमल में तरक्की करनी है, शुरुआत हो जानी चाहिए, कुछ आगे बढ़ना हो जाए, तौबा हो जाए। जो आसमानी निजाम है, फरिश्तों का जो निजाम है उस पर ईमान लाना जरूरी है, उसके बगैर आदमी मोमिन नहीं होता। फरिश्तों पर ईमान का मतलब है फरिश्तों के निजाम पर ईमान, जो फरिश्ते को भी मानना फिर उसके साथ जो रिलेटेड निजाम है उस पर ईमान होता है। एक पूरी कायनात है, वो हर इंसान के सीधी तरफ एक फरिश्ता है, बाई तरफ एक फरिश्ता है, नाम आमा लिखने के बाद हर इंसान के साथ दिन में 10 फरिश्ते हिफाजत करते हैं, रात में 10 फरिश्ते हिफाजत करते हैं, अफजा हैं, वो अलग हैं, वो अलग हैं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर अल्लाह ताला इंसानों की हिफाजत फरिश्तों के जरिए से न फरमाए तो ये जिन्नात और शयातीन थोड़ी देर भी इंसान को जिंदा रहने न दें। वो इतने ज्यादा हैं और वो हमें देखते हैं, हम उनको नहीं देखते, और फिजिकली वो ज्यादा ताकतवर हैं, मेंटली हम ज्यादा ताकतवर हैं, रूहानी एतबार से हम ज्यादा ताकतवर हैं, लेकिन फिजिकली वो ज्यादा ताकतवर हैं। जैसे हाथी जो है फिजिकली वो ज्यादा ताकतवर है, लेकिन हमारा बच्चा भी उसकी गर्दन पर बैठ के उसको कीला मार देता है उसके सर में और लेके चलता है। हाथीबान तो हाथीबानी करता ही है, उसका बच्चा भी हाथीबानी करता है। काऊ भैंस वगैरह ये फिजिकली बहुत ज्यादा ताकतवर होते हैं, लेकिन चरवाहा तो चरवाहा ही करता ही है, उसका बच्चा भी चराता है, वो भी डंडा मार मार के भगा लेता है उनको। ऐसे जिन्नात का मामला है कि हम डंडा मार के उनको भगा लेते हैं मगर फिजिकली वो ताकतवर है और उन हमको नजर नहीं आते। तो आपने फरमाया कि अगर फरिश्तों से हिफाजत ना हो तो वो तो कभी के मार डालें। पहाड़ों पर फरिश्ते, पानियों पर फरिश्ते, जन्नत के जिम्मेदारों के फरिश्ते मुकर्रर हैं, जहन्नम के जिम्मेदार फरिश्ते मुकर्रर हैं, उनका अपना एक हेड ऑफ द डिपार्टमेंट है जन्नत का, उसका नाम भी हुजूर ने फरमाया। जहन्नम का एक हेड ऑफ द डिपार्टमेंट है, उसका नाम भी हुजूर ने फरमाया। अलग अलग फरिश्तों का पूरा निजाम है ये, हफ्ताला जानू इन फरिश्तों के निजाम के जरिए से ये काम कायनात का चलाते रहते हैं। उसमें एक बात यह भी है कि जो हमारे साथ होने वाले उमूर हैं तकवीनी, तकवीन ऐसे कामों को कहते हैं जो दुनियावी एतबार से हमारी इख्तियार के बगैर होते रहते हैं, उन सब कामों के ऊपर फरिश्ते मुकर्रर हैं। उसमें यह भी है कि भाई जब शाबान की निस्फ शब होती है तो वो फरिश्तों के वास्ते नया साल होता है और हमारे साथ खुसूसी डिसीजन उस दिन होता है और डिस्काउंट भी होता है। उनके लिए नया साल है कि हर साल किसको रोजी मिलनी है, किसको नहीं, कौन कौन इस घर में पैदा होगा, किस घर में पैदा होगा, कौन मरेगा, इन सब की तफसीलात, कौन इज्जत पाएगा, कौन दिल, वो सारी तफसीलात जो है फरिश्तों के हवाले बाज़ाब्ता कर दिए जाते हैं, उनके फाइल बना के भाई ये काम तुमको निपटाना है।
और इसीलिए जब आखिरत में इस तरह के फैसले हो रहे हों आलम गैब में और अल्लाह पाक की खास इंतजाम में, तो उस वक्त हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अमल का खुसूसी एहतमाम फरमाया करते थे कि हम अच्छे अमल में उस वक्त बिजी हों ताकि अल्लाह पाक रहम फरमाए। उसकी लाजिक ये है असल में, जैसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया था कि आप जुमेरात का रोजा क्यों रखते हैं अक्सर, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं अल्लाह के यहां इस दिन अमल पेश किए जाते हैं, मैं चाहता हूं कि जिस दिन मेरा अमल पेश किया जा रहा हो उस दिन मैं रोजे से हूं। जब अमल मेरा पेश किया जा रहा हो तो राइट नाउ मेरी कंडीशन भी देखी जाए कि यह बंदा तो रोजे से, ताकि उनको उनके उन अमाल में जो भेजे गए हैं आगे जो पूरे हफ्ते में भेजे गए हैं उनकी कबूलियत पर अल्लाह पाक अच्छा असर डालें, कबूल फरमा लें उसकी बदत। क्योंकि जो आदमी मुतवाजे होता है वो कर रहा होता है काम को, तो ये है वो असल में कि चूंकि इस रात में ये मुबारक काम होता है तो इसलिए हर आदमी की किस्मत का कोई एक माना में फैसला है अगले साल का, लिहाजा उसको थोड़ी अमल में मशगूलियत रखनी चाहिए कि इस्तिगफार है, तौबा है, जिक्र है, तिलावत है, नमाजों का एहतमाम है, अपने लिए दुआएं हैं, मरहूमीन के लिए दुआएं हैं, आदमी कुछ करता रहे अल्लाह पाक इस पर रहम फरमा दे। अल्लाह तआला फी आउनि अब्दि मा काना अल-अब्दु फी आउनि अखी, अल्लाह तआला बंदे की मदद में रहते हैं जब तक कि बंदा अपने भाई की मदद में रहता है। तो हम जब मरहूमीन के लिए दुआ करते हैं तो अल्लाह मगफिरत की दुआ करते हैं तो हमारे लिए मगफिरत का सामान हम कर लेते हैं, दूसरों के लिए जब दुआ की जाती है तो वो अपने हक में वो बहुत ज्यादा कबूल होती है। एक मैंने किताब में पढ़ा था कि एक मरतबा अल्लाह ताला ने वही भेजी है मूसा अलैहि सलाम के पास कि मूसा ऐसे मुंह से मुझसे दुआ करो कि जिससे कोई गलती न हुई हो। मूसा अलैहि सलाम ने अर्ज किया कि परवरदिगार ये तो मुमकिन नहीं है कि बंदा हो और उससे गलती न हो, उसका वजूद ही वजूद का दम ला युकासु बिही दम, तेरा तो वजूद ही खता है। फरमाया कि मूसा जब कोई बंदा दूसरे के लिए दुआ करता है और दूसरे के लिए दुआ करने में मुझसे मांगता है कि ये मुंह दूसरे के हक में बिल्कुल पाक होता है, इसने अपने लिए गुनाह किया है, दूसरे के लिए तो इससे गुनाह नहीं हुआ है ना, दूसरे ने तो गुनाह नहीं किया है। दूसरे के लिए दुआ की अहमियत इस वजह से है कि दूसरे के लिए दुआ जो है वो कबूल होती है और वो उसका असर फिर अपनी दाद पर पड़ता है, इसीलिए मरहूमीन की दुआ है 15 शब में खासतौर पर। तो इसलिए अमाल में मशगूलियत है, इसीलिए उलमा फरमाते हैं कि इस दिन जैसे मैंने गुज़िश्ता भी अर्ज किया था कि जैसे ही मगरिब हो जाए वैसे अपने काम में लग जाना चाहिए आदमी, फिर दूसरे दिन रोजा भी रख लें कि भाई पहले दिन जो रोजा रखा जब पहला दिन है अमाल का तो भाई अरे साहब क्या कह रहे हैं इस आदमी के, तो ये तो इसको पहले अकाउंट में पहले फर्स्ट नंबर पर जब देखते हैं तो रोजे में है। वाह वाह वाह, अल्लाह ताला ये चाहते हैं कि बंदों को फरिश्ते इस हालत में पाएं कि जब उनकी कोई चीज उनके इल्म में आए तो वो मेरी बंदगी करें। और ये उस हदीस शरीफ से समझ में आता है क्योंकि सुबह में फरिश्तों की ड्यूटी बदलती है फजर में, रात वाले फरिश्ते जाते हैं पूरा जो है हवाले करके काम, दिन वाले फरिश्ते आ जाते हैं, और असर में फिर रात वाले फरिश्ते आते हैं दिन वाले जाते हैं, तो असर की नमाज में होता है या फजर की नमाज में होता है। अल्लाह ताला पूछते हैं कि मेरे बंदों को तुम किस हालत में छोड़कर आए, हालांकि अल्लाह तो जानते हैं लेकिन असर फरिश्तों पे जताना है, उनको खास दिखाना होता है। वो कहते हैं परवरदिगार हम जिस वक्त गए थे उस वक्त भी वो लोग नमाज में थे, हमने जो चार्जशीट बदली है ना जब वो नमाज ही पढ़ रहे थे वो लोग, और जब हम लोग आए तो वो लोग नमाज में थे। फरमाया देखा मेरे बंदे, तुम कहते थे ना कि तुम्हारे बंदे बहुत खराब हैं, ये खराब है, जब तुम गए थे तो क्या कर रहे थे, वो नमाज पढ़ रहे थे, जब तुम आए थे तो क्या कर रहे थे कि नमाज पढ़ रहे थे, बोले ये खराब है। अल्लाह अपने बंदों को बहुत चाहता है और उनकी बेइज्जती होने नहीं देता ये अंतिम मखलूक में। तो इसी तरह जब पहला दिन स्टार्ट देता है आदमी रोजे से तो वो एक चीज होती है कि भाई अमलनामा देखो इसका, सबसे पहले तो रोजा है, जो बेचारा पहले दिन रोजा रखा होगा तुम क्या उसके पीछे पड़े हो भाई, ये उनकी मेहरबानी और उनके रहम के और उनके फजल के उसलूब है। ये रहमत हक बहाना में जो है हक की रहमत जो है वो बहाना ढूंढती है, रहमत हक बहा नमी जो है कि हक की रहमत जो है वो पैसे नहीं चाहती कि जितना पैसे वाला ज्यादा है उस पर उतना ज्यादा रहमत हो, ऐसा नहीं है। बहा नमी जो है कि मेरे बंदों को मैं कैसे नवा दूं, इसलिए शाबान के निस्फ शब में इतने लोगों को जहन्नम से आजाद किया जाता है कि जितने बनू कल्ब के बकरियों के बाल से, बनू कल्ब एक खास कबीला था अरबों का और उनके पास बकरियां सबसे ज्यादा थी, बकरियों का उनका अपना खास पेशा था,
और जाहिर है कि मेढे पर कितने बाल होते हैं, तो पूरे कबीले वालों के पास कितने बकरे होंगे, उनके कितने बाल होंगे, उतने लोगों की तादाद आज की रात, यानी आज की रात मुराद आने वाली है 15वीं शाबान को, 14 शाबान गुजर कर उतने लोगों को अल्लाह पाक जहन्नम से आजाद करते हैं। बरात के माने आजाद करने के हैं, शब बरात नाम उसका इसीलिए पड़ा हुआ है, आजादी की रात है। इससे आजादी जहन्नम से आजादी की रात है, मगर अल्लाह तबारक व तआला ने वहां अंदर के जो उसूल जाते हैं थोड़े वो समझा दिए। उसमें से एक बात ये बताई कि एक काम करना पड़ेगा मगर मुसलमानों को, वो काम ये है कि जितने बड़े गुनाह हैं उनसे तौबा कर डालना पड़ेगा, क्योंकि बड़े गुनाह के लिए ये रिक्वायर्ड है कि उसके लिए माफी मांगना पड़ता है, उसके बगैर नहीं होते। जितने बड़े गुनाह होते हैं उनको उनसे तौबा करना होता है जरूरी, और अगर वो बंदों से मुताल्लिक हैं तो वो हुकूक अदा कर लेना या कम से कम उनको राजी कर लेना होता है। वरना कि ये बख्शिश रोकी जाती है बड़े गुनहगारों से, उनको नहीं दी जाती। अपने सूरत हाल ये है कि फिर अब इतना बड़ा ऐसी बड़ी शर्त लगी हुई है कि है तो इतनी बड़ी आजादी का दिन, लेकिन पता नहीं हम उस रेंज में आते कि नहीं आते। और ये बहुत आसान काम है, अब हम जैसे हैं वो तो अल्लाह मियां को मालूम है, लिहाजा उस चक्कर में ज्यादा नहीं पड़ना। ये है कि 14वीं की शब को रोज होके माफी मांग लेना कि सब छोड़ दिया, बस माफ कर दो, आप इतने गुनाह बड़े करता हूं किया, सब छोड़ दिया, नीयत अपनी पक्की करो। कल क्या होता भी, कल कौन जिंदा रहता है, किसने देखा है क्या होने वाला है कल, क्या पता अल्लाह ताला ने हमारे लिए क्या फैसला किया है। इसलिए तौबा की सबसे ज्यादा अहमियत है, तौबा करें, सारे गुनाहों से तौबा करें आदमी, शिर्क से, कुफ्र से, बिदअत से, रस्म रिवाज से, जितने गुनाह कबीरा होते हैं उन सब से, दानिस्ता भी ना दानिस्ता भी, मा अलिम तू वमा लम अलम, पंचम कल में रद्द कुफ्र जो है उसमें यही मजमून होता है, मैं जो जानता हूं उनसे भी तौबा करता हूं, जो नहीं जानता मगर मैं इसमें इन्वॉल्व हूं, बिजी हूं, उसमें लगा हुआ हूं, उसमें भी मैं तौबा करता हूं, क्योंकि अगर जो मैं नहीं जानता मगर आपको तो नाराजगी हो रही है, मुझे जानना चाहिए था। सबसे तौबा, क्योंकि तौबा अगर नहीं की गई है तो फिर माफी नहीं है, चाहे मुसलमानों की दुश्मनी दिल के अंदर हो, ये भी एक ऐसा बड़ा जुर्म है अल्लाह के पास कि कीना अगर किसी के दिल में है, दुश्मनी किसी के दिल में है, तो उसकी मफरत रोक दी जाती है कि ये मेरी मखलूक के साथ अच्छा सलूक नहीं करता, आम मुसलमानों के साथ अच्छा सलूक नहीं करता, उनके दिल में दुश्मनी और बदताई रखता है, अपने अंदर बदी चाहता है, इसको थोड़ी बख्शा जाएगा, इसको रोक दो। मेरे दोस्तों, ये एक पूरा निजाम है जिसको हमें जानना चाहिए खूब, और उसकी तफसीलात में जाना चाहिए, उससे अपने को अंदाजा होता है। इन जनरल पॉलिसी अल्लाह पाक की ये है कि इन तक वो कबाई रामातुनाफिर अनकुम से ये आते हूँ वन उदखिल मुदखलन करीमा, बड़े गुनाहों से बचने का तुम एहतमाम करो, छोटे हम खुद माफ करेंगे। इन्नल हसनात युज़हिबन सय्यिआत, जो हसनात होंगे, जो नेकियां होंगी, वो बुराइयों को खुद ही दूर करती रहेंगी, धोती रहेंगी। जब आदमी वजू करता है तो गुनाह खड़ जाते हैं, जब नमाज पढ़ता है तो गुनाह खत्म हो जाते हैं, जब मस्जिद को आता है तो गुनाह हर हर कदम पर गुनाह माफ होते हैं, जुमा पड़ता है तो एक जुमा से लेकर दूसरे जुमा तक के गुनाह माफ होते हैं, रमजान के रोजे रखता है तो साल भर के गुनाह माफ होते हैं। माफी का एक निजाम है, वो क्लीन करने का एक निजाम है, उसमें बड़े गुनाहों से तौबा है, जिसमें कीना भी है, जिसमें शिर्क भी है, जिसमें हुकूक वालिदैन भी है, जिसमें बिदआत भी है, जिसमें हरामखोरी भी है, सूद और रिश्वत भी है, और वालिदैन के साथ नाफरमानी भी है, उनको नाराज करना भी है। सबसे बिल्कुल मैं माफी मांगता हूं, ना बंदों के हकूक रखूंगा, ना आपके आपने जो फर्ज फरमाया है मैं उसको अदा करूंगा, आपके हलाल को हलाल समझता हूं, आपके हराम को हराम समझता हूं, अपनी तरफ से उसमें कोई तुकबंदी नहीं करता, तुक्का नहीं लगाता, माफी चाहता हूं। हाथ जोड़ के मिन्नत समाजत करके रो पला के आदमी अल्लाह तबारक व तआला को खुश कर ले, माफी मांग, क्या पता दूसरे दिन से अल्लाह पाक वाकईतन ऐसी पक्की सच्ची तौबा कर दे उसकी कि गुनाह से बच ही जाए। और अगर कल के दिन फिर हो गया आदमी तो भाई आज तक का तो अकाउंट क्लियर हो गया ना, आप अपने क्रेडिट के क्लियर करने की कितनी फिक्र रखते हैं, ये थोड़ी सोचते हैं कि पता नहीं फिर क्या होगा, फिर क्या होगा, अरे फिर जो होता है होगा, अब अकाउंट साफ रहना चाहिए। इसलिए तौबा का, इसलिए मगरिब होते ही हमें शुरू हो जाना चाहिए। वो तो हमारे पास क्या है कि शब बारात में जलसा होता है, 10 बजे खाना खा के 11 बजे हम आते हैं, फिर मौलाना साहब घंटा डेढ़ घंटे का तक तकरीर करते हैं, वैसे हम थकने के आदि हैं तो उस वक्त तक थक भी जाते हैं, हम करेंगे क्या, कुछ भी नहीं करते, थोड़ी देर जिनके पास उनके भी भाग जाते हैं, बहुत हुआ तो कब्रिस्तान जाके दुआएं मफ़रत कर ली,
पहले वक्त से, और याद रखिए कि इसमें आमाल जो है वो सब नवाफिल हैं और बुजुर्गों के मामूलात से हैं। हदीस में किसी खास अमल की तरगीब नहीं है कि ये अमल, ये नमाज इतनी होती है, ये ऐसा पढ़ा जाता है, ये नहीं है। कोई रिवायत नहीं है ऐसी। सिर्फ कब्रिस्तान में जाने का जिक्र है, दूसरे दिन रोजा रखने का जिक्र है, ये दो हदीसों में है। और ये कि ये शब्द में ये फैसला होता है और अल्लाह तबारक व तआला की रहमत मुतवज्जे होती है, तुम अल्लाह से मांगो, अल्लाह खुद फरमाते हैं कि कोई मांगने वाला है कि मैं इसको दूं। ये तीन मजमून साबित हैं, जैसे मैंने कोई साबित सुनाया था। बाकी और आमाल नहीं, मगरिब होते ही आदमी लग जाए अपने काम में, फिर रोजा रख ले दूसरे दिन। तो इस तरीके से ये अमल, ये आने वाला मुबारक दिन इंशाल्लाह हमारे लिए बड़ा नफा बख्श होगा। अल्लाह तआला हम सबको अमल की तौफीक दे। सुन्नतें पढ़ लीजिए जो सुनाए।